चिंटू बेटा, तुम यही बैठो, मैं आ रहा हूँ। पापा आप कहाँ जा रहे हैं? आज चिंटू का जन्मदिन है, मैं उसके लिए क्या खरीदूं? हाँ, ये रॉबर्ट बहुत बढ़िया है, इसे ले लेता हूँ। चिंटू खुश हो जाएगा। पापा अभी तक वापस नहीं आए हैं। बहुत तेज बारिश आने वाली है। चिंटू के लिए ये कपड़े ले लेता हूँ। पता नहीं चिंटू को ये कपड़ा पसंद आएगा कि नहीं। अरे अचानक से बारिश कहाँ से आ गई? चिंटू अभी तक गाड़ी में ही है, चलो उसके पास जल्दी चलते हैं। पापा आप कहाँ चले गए थे? देखिए कितना बारिश हो रही है। अरे चिंटू बेटा, आज तेरा जन्मदिन है तो तेरे जन्मदिन का उपहार खरीदने गया था।